सूरज ये लो पियो। सुबह सुबह ये सब नहीं पियेंगे यार। तो क्या पिएगा? चाय पियेंगे, कप को तोड़ने में लग गया। कप चाय पियेंगे, बेटा चाय पियेंगे, हम मुंह तो लगा दिया, चाय हम चाय पीऊंगा भी नहीं, पियेंगे, हाँ? हरे कर दो लिखा कर कान दिया पे चाय को। चाय पियेंगे, चाय पियेंगे, हम तो चाय पियेंगे, चाय संगे खाजा और बीड़ी पियेंगे। 5 रुपए कर बहुत सुंदर चाय मिलेला रे, चाय मिलेला, चाय पियेंगे।